नमस्कार दोस्तों। सर्दियों में आमतौर पर बहुत से लोगों को उठने बैठने या चलने फिरने पर शरीर के जोड़ों से कट कट की आवाज़ आती है। ऐसा कई कारणों से होता है, लेकिन इस परेशानी को अधिकांश लोग ठंड के मौसम में महसूस करते हैं। जोड़ों या फिर हड्डियों से कट कट की आवाज़ आना न सिर्फ पीड़ादायक होता है, बल्कि हड्डियों के कमजोर होने का एक प्रमुख कारण भी होता है। कुछ मामलों में थायराइड की समस्या के कारण ऐसा होता है, लेकिन इसके पीछे का सही कारण आपकी डाइट है। डॉक्टर भी इस बात को दोहराते हैं कि आप पूरे दिन के अपने भोजन में क्या क्या लेते हैं। मुख्य रूप से भोजन में कैल्शियम की सही मात्रा का सेवन नहीं करने से हड्डियां कमजोर हो जाती है और जोड़ों से कट कट की आवाज आना ऑस्टियोआर्थराइटिस का भी एक संकेत है। क्यों आती है घुटने से कट कट की आवाज? दरअसल होता यूं है कि घुटने के जोड़ में लिक्विड्स की कमी होने पर ऐसा होता है। जिस तरह मशीन के पुर्जों में ग्रीस या तेल डाला जाता है, ठीक उसी तरह जोड़ों में हड्डियों के बीच तरल और चिकना पदार्थ होता है। जब जोड़ों में चिकनाहट की कमी हो जाती है तो हड्डियां आपस में रगड़ खाने लगती है और कट कट की आवाज आना शुरू हो जाती है। कई बार जोड़ों के बाहर मौजूद मांसपेशियों के टेंडन या लिगामेंट्स की रगड़ से भी कट कट की आवाज आने लगती है। हमारे शरीर में मौजूद टिश्यू के समूह को कार्टिलेज कहते हैं। आमतौर पर कार्टिलेज दो हड्डियों के बीच मूवमेंट में सहायता करते हैं और कार्टिलेज के घिसने पर दोनों हड्डियां आपस में घिसने से कट कट की आवाज करने लगती है। हड्डियों से कट कट की आवाज का मतलब हड्डियों में वायु का अधिक होना भी एक कारण हो सकता है। इस कारण से हड्डियों के जोड़ों में या बबल्स बनते हैं और टूटते हैं, जिसके कारण हड्डियों से कट कट की आवाज निकलती है। हड्डियों से इस प्रकार की आवाज आने का मतलब है जोड़ों में लुब्रिकेंट की कमी भी होना। शुरुआत में किसी भी व्यक्ति को कोई तकलीफ नहीं होती, लेकिन आगे चलकर इसके कारण असहनीय पीड़ा का सामना करना पड़ता है। जोड़ों से कट कट की आवाज आने से राहत कैसे पाए? अपने डेली डाइट में कार्बोहाइड्रेट, प्रोटीन, कैल्शियम, आयरन और विटामिन की भरपूर मात्रा लें। इन पोषक तत्वों की आपूर्ति के लिए दूध, मेथी, चना, गुड़ और हरी सब्जियों का सेवन करें। ज्यादा देर एसी में भी ना रहें और शरीर को पर्याप्त सूरज की रोशनी दें। सूरज की रोशनी में रहने से शरीर को विटामिन डी मिलता है, जो कैल्शियम के अवशोषण में मदद करता है और हमारी हड्डियों को मजबूत बनाता है। तो दोस्तों, इस तरह की और फिटनेस से संबंधित वीडियो देखने के लिए आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें। अब मिलते हैं अगले वीडियो में। धन्यवाद।